बना भाव मसलवा जल्दी। हाँ बनाई था, चिल्लाओ ना। अरे चाचा कहाँ गए हो? हाँ लाई था। अरे यार ड्रामा तू है कि लावे कहीं सी पानी नहीं भर जाए ना। वो पानी भरे खत्ती तो मैंने वह मसाला पानी नहीं वो कहाँ गए? वहाँ ले वहाँ पहुँच गए। अब नहीं पानी की जरूरत है, पहुँच गए। मसाला क्या बनाई? मसाला किया बनाई दौड़ावत हो। कहाँ गए हो? अरे अब का अब बुआरा तू का करे सही जय ला गयो यार पकड़ मलवा वहाँ कहाँ लगी? दौड़ाई में हुई पता नहीं कहाँ से नहीं चाहिए लिया। अरे हम तो ऐसे तो परेशान हो गए ना, तसला का कर लिया। अरे तू खाली चिल्ला था यार। नहीं अरे यार तू कौन काम बता, तू क्या उल्टा कर रहा था? आप पहले मसाला बनाओ नहीं एकदम से। अब माल बन गया ना, आप चलो तार बानो। कहाँ गए हो? अरे मिस्त्री यार ऊपरा तू कैसे पहुँच गए हो? अरे यार सीढ़ियाँ लगाओ यार, सीढ़ी लगाओ सीढ़ी लगाओ। तुम्हारे नाते काम नहीं काम करे पड़ता। उतरो इस तो बताइए हम। अरे यार मुँह पे पहुँच गए हो। कमा बताओ यार, कमावा बताओ। तू तो उड़ा करत हो यार, पता नहीं कौन काम तुम्हें बतावा है। ला पटरवा ला जल्दी। हाँ लाई था। आओ आओ आओ। कहाँ गए हो? अरे मिस्त्री यहाँ फंस गए यार। यार उतना ऊपर बिना कोनो सहारा कैसे चला गए हो? पता ना यार, भाई कैसे है? एक काम करो, खास दे यार, अब पहुँच जाओ। कहाँ गए? हेलो। अरे हमारे पीछे में आई गए यार तू एकदम से। ये नहीं चाहिए चाहे कहने रखो तो बताइए हमने यार। नहीं कह ससुर कहाँ गए? कितना मारे? अरे यार तो पानी किए मारे कैसी तो एकदम से बहुराएगा हो यार चाचा। माँ कसम ते पगलवाई दिए हम यार। आज तू पगलवाया हो हम आए। खांसी परेशान के ऊपर से तो खोसे हंसे आ रही है। नहीं तो चलो चलो सरिया वरिया मोड़ो अब। यार नहीं कहे। कहाँ गए हो? अरे यार बताओ। अरे यार चाचा तू वहाँ क्या करा था? हम ई क्लियर करे क्या हन? चल नहीं हुआ था तो एक थोड़ी ना चालू करे। क्या कर रहा है यार? है नहीं हो। अरे यार मशीन ना चालू करे रखे तो बताइए हमरा कोई सरिया नहीं कटी। सरिया नहीं कटी टियल करे खाए। तो ना चिल्ला भैया, खांसी आओ से परेशान हम। चल वो करे वाली वाला टियल करे। अच्छा ठीक है। चलो कर अरे बहुत है कहाँ से आई के? अरे भैया राज बाबू का जाए दो ही कम हो गए। अरे रुक जा बाबू